रहीम अलक्म यूर्स कैसे हैं आप उम्मीद है खैरियत से होंगे जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें वेलकम इन कुकिंग स्का जोन जी तो आज मैं आपके लिए हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ तो आज हम बनाने लगे हैं सर्दियों का जो हर दिल लजीज़ सूप तो मैं आज बनाने जा रही हूँ वेजिटेबल सूप और इसमें मैं चिकन भी ऐड करूँगी और ये सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है मुफीद होता है और सब्ज़ियाँ आपको बहुत ताकत देती हैं तो जब भी आपको ठंड महसूस हो तो गर्मा गर्म जो है वो सूप इंजॉय करें तो इसमें मैं यूज़ करूँगी वेजिटेबल्स जिसमें है मटर और इस तरह से बंद गोभी इसको भी मैंने क्रश कर लिया है और शिमला मिर्च है इस तरह से बारीक मैंने इसको काट लिया है और इस तरह गाजर है और गाजर को भी मैंने बारीक बारीक बारी इस तरह से काट लिया है और इसके साथ मैं इसमें ऐड करूँगी चिकन तो स्टेप बाय स्टेप आप देखते जाइएगा मैं सूप किस तरह से रेडी करती हूँ और स्किप किए बगैर देखिएगा और मेरी रेसिपी को लाइक ज़रूर कीजिएगा और शेयर भी किया करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा तो आइए जो है सबसे पहले चिकन जो है इसको इस तरह से हम देते हैं चिकन को मैं इस तरह से कट लगा कर और इसको जो है वो गर्म पानी में डाल दूंगी ताकि ये अच्छा सा उबल जाए और इसके बाद रेशे से कर लेंगे तो आइए इसको पानी में डालते हैं जी वी बस तो ये देखिए मैंने कढ़ाई में जो है पानी डाल दिया है और ये नीम गरम सा हो चुका है अब मैं इसमें ऐड कर दूंगी चिकन को ताकि चिकन अच्छा सा गल जाए और इसके बाद फिर हम इसमें सब्ज़ियाँ ऐड करेंगी वो चिकन गलने के बाद मैं इसको इसमें से निकाल लूँगी और इसके साथ ही मैं ऐड कर दूँगी एक चम्मच सिरका ताकि ये चिकन को जल्दी से अच्छा सा गला दे तो इसमें जो है वो वन टेबल स्पून जो है सिरका मैंने ऐड कर दिया है और इसके साथ मैं जो है वो इसमें ऐड कर दूँगी थोड़ा सा नमक जी तो अब हम इसको जो है वो कवर कर देंगे अच्छा सा ताकि अच्छा सा बॉयल आ चिकन जो है वो गल जाए तो चिकन गलने के बाद मैं आपको बताती हूँ कि नेक्स्ट स्टेप में हम क्या करेंगे जी भी बस तो चिकन जो हमारा अच्छी तरह गल चुका है ये देखिए माशाल्लाह इसको हम निकाल के जो है इसके पेशे कर लेते हैं अब सारी वेजिटेबल्स इसके अंदर जो है इसी यखनी के अंदर ऐड कर देंगे दें हमने चिकन को निकाल लिया है मटर गोभी टमाटर और शिमला मिर्च अब मैंने इनको इसमें ऐड कर दिया है और इसको हम जो अच्छी तरह से ढक देंगे बस तो इसके साथ ही मैंने जो है वो चिकन को जो है वो बारीक रेशम में काट लिया है इसको भी इसमें ऐड कर दूंगी और इसके साथ हम ऐड करेंगे सोया सॉस वन टेबल स्पून और इसके साथ सिरका जो है वाइट विनेगर वन टेबल स्पून और इसके साथ जो है वो चिली सॉस भी वन टेबल इसमें ऐड कर दूँगी अब इन सबको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे ये देखिए माशाल्लाह से और ये जो सॉस हमने डाले हैं इसी से जो अब है इसका टेस्ट आएगा और इसके साथ मैं ऐड कर दूँगी इसमें वन टेबल स्पून जो है ब्लैक पेपर काली मिर्च इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर दूँगी जी तो ये थोड़ी सी जो है वो सब्जियां पक लें तो इसके बाद मैं आपको बताऊंगी कि इसमें हम क्या ऐड करेंगे मज़ीद बस तो यहाँ पे मैंने लिया है जो है एक प्याली पानी में दो चम्मच जो है कॉर्नफ्लार मैंने मिक्स किया है क्योंकि अब जो है हमारी सब्जियाँ गल चुकी हैं तो इसको हम इसमें ऐड करेंगे जिससे हमारा सूप ठीक हो जाएगा और इसके साथ ही मैंने एक अंडे को अच्छी तरह फेंट लिया है और हम सूप में ऐड करेंगे अंडा तो आइए इसको ऐड करते हैं तो देखिए माशाल्लाह से हमारी सब्ज़ियाँ बहुत अच्छी सी जो है वो पक चुकी हैं और कितना ख़ूबसूरत कलर है इनका अब यहाँ पे हम ऐड करेंगे कॉर्नफ्लावर उसके साथ हम इसको चम्मच को हिलाते रहेंगे अच्छी तरह से ताकि ये जम ना जाए अच्छी तरह से थिक हो जाए इसमें देखिए जी इसको दो तीन बॉयल आएंगे तो ये अच्छा सा जो है हमारा सूप जो है वो थिक हो जाएगा कॉर्नफ्लावर से को चार से पाँच मिनट इसी तरह बराबर हिलाते रहेंगे जी भी बस तो कॉर्न अच्छी तरह से मिक्स हो चुका है अब मैं इसमें ऐड करूँगी अंडा और अंडे को इस तरह से हम मिक्स करेंगे ये देखें माशाल्लाह अंडा बहुत ही अच्छी सी फॉर्म में आ चुका है और अब जो है हमारी रियल जो है वो सूप की लुक रेडी हो चुकी है माशाल्लाह से ये देखें बहुत ही प्यारी लुक जो है वो सूप की रेडी हो चुकी है बिल्कुल हमारा सूप जो है वो रेडी हो चुका है अच्छा सा अब मैं इसको मज़ीद एक से दो पॉइंट दूंगी और इसको डिश आउट करेंगे जी वी बस तो माशाल्लाह से हमारा सूप ये देखें बहुत ही अच्छा सा रेडी हो चुका है और इसमें बहुत ही जो वेजिटेबल्स की लुक बहुत अच्छी आई है और आप भी ये ज़रूर ट्राई कीजिएगा और सदियों में इन्जॉय कीजिएगा और इसके साथ अगर आपको कम लगे तो और साँस डाल दीजिएगा तो वी बस जो है मेरी रेसिपी को लाइक शे और शेयर जरूर कीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और इंस्टाग्राम फेसबुक पर भी इसको फॉलो कर सकते हैं नेक्स्ट रेसिपी तक मुझे दीजिए इजाज़त और अपनी दुआ में याद रखिएगा अल्लाह हाफिज़